नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप लोग। मित्रों, मैं प्रतिदिन आप लोगों को किसी न किसी आम या खास बीमारी के बारे में बताते रहता हूं और यह बताते रहता हूं कि एक्यूप्रेशर के कुछ बिंदुओं का प्रयोग करके कैसे उस बीमारी को आप कंट्रोल कर सकते हैं। मित्रों, एक आम समस्या है खर्राटे का आना। जिसको अगर खर्राटे बहुत अधिक आता हो, एक्यूप्रेशर के मात्र एक बिंदु का प्रयोग करते हैं तो उनके खर्राटे की समस्या चली जाएगी। इसको बताने से पहले आग्रह है कि जिन मित्रों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को दबा दे ताकि जो भी नई जानकारी दूं वह आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। मित्रों, जिनको खर्राटे बहुत आते हों, एक्यूप्रेशर का एक बिंदु है, देखिएगा K4, यहाँ बगल में K3 है और इसके जस्ट थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर यह किडनी मेरिडियन का चौथा बिंदु है K4। जैसे ही किडनी के ये रिंग फिंगर की तरफ है, ये मिडिल ये फोल्ड जो है ना, मिडिल अंगुली के फर्स्ट फोल्ड से थोड़ा सा ऊपर यह K4 बिंदु है। इसका लोकेशन जो होता है वह दोनों तरफ है, दाएं तरफ भी है और बाएं तरफ भी है। यहाँ पर K4 बिंदु है, देख लीजिएगा, ये K4 बिंदु है, ये देख लीजिएगा K4 बिंदु। इस पर आपको क्या करना है, एक पेपर टेप में, ऐसे पेपर टेप मिलेगा दवा के दुकान में, एक मेथी का सीड ऐसे चिपका देना है। ठीक है, मेथी का सीड चिपका दीजिएगा। जिसके पास मैग्नेट हो, यहाँ स्टार मैग्नेट का प्रयोग कर सकते हैं। मेथी या मटर चिपका कर, और जहां मैंने ये बिंदु बताया है, ये लोकेशन के लिए मैंने एक डॉट बताया है, इस पर क्या करना है आपको, मैग्नेट पेपर टेप में क्या करना है कि मेथी लगाकर टेप मार देना है। लोकेशन एक बार और देख लीजिए, यह K4 बिंदु है। जैसे ही वहां लगाएंगे टिक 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 करना शुरू हो जाएगा। प्रतिदिन 4 से 5 घंटे इसका यूज करना है। कुछ दिनों के बाद देखिएगा आपके खर्राटे आने की समस्या चली जाएगी। आप इसको करके देखिए क्या रिजल्ट मिलता है। मैं भी आपसे जानने के लिए उत्सुक रहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।